अगर तुम लोग भी छींक आने पर ऐसा करते हो तो आप अपनी मौत को बुलावा दे रहे हो। दरअसल कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छींकने के लिए जरूरत से ज्यादा अंदर तक का जोर लगा देते हैं, और कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो छींक रोकने की या प्रेशर को दबाने की कोशिश करते हैं, और ऐसा करना हमारी बॉडी के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। बहुत जोर से छींकने पर हमारी रिब्स यानी पसलियों पर दबाव पड़ता है, जिससे ये टूट भी सकती हैं, और छींक रोकने या प्रेशर को दबाने की कोशिश करने से हमारे कान के पर्दे भी फट सकते हैं, और साथ में हमारी आंख और दिमाग की नसें भी। लेकिन ऐसा बहुत रेयर केसेस में होता है जब किस्मत ही खराब हो।